की वीडियो सूखी खांसी और कफ बाहर नहीं आने से संबंधित है। खांसी स्वयं कोई रोग नहीं है। यदि खांसी लंबे समय बनी रहे तो अन्य रोग पैदा करती है। खांसी की दवाई लेने से भले ही आपको आराम लगे पर बीमारी ठीक नहीं होती। सूखी खांसी में बादाम मुंह में रखने से गला तर रहता है। खांसी में लाभ होता है। बार बार लगातार खांसी उठती हो लेकिन कफ बाहर नहीं आता हो तो 5 बादाम भिगो दें और फिर उन्हें छीलकर पीस लें। उसमें उतनी ही मिश्री मिलाकर सुबह शाम खाएं, लाभ होगा।